बहुत समय पहले की बात है। एक घने जंगल के बीचों बीच एक अनोखा शहर था। ये शहर इंसानों का नहीं बल्कि जानवरों का शहर था। इस शहर का नाम था वननगर। वननगर में शेर, हाथी, हिरन, खरगोश, बंदर, कछुआ, तोता सभी मिलजुल कर रहते थे। यहाँ कोई डर नहीं था, कोई झगड़ा नहीं था, सब एक दूसरे की मदद करते थे। इस शहर का राजा था शेर वीर। वो ताकतवर होने के साथ साथ बहुत दयालु और समझदार था। राजा वीर का नियम था, वन नगर में हर जानवर बराबर है, छोटा हो या बड़ा। राजा की मदद के लिए एक समझदार हाथी गज्जू था, जो सभी फैसलों में सलाह देता था। शहर की खबरें पहुंचाने का काम करता था तोता मीठू, और तेज दिमाग वाला खरगोश चीकू हमेशा नई तरकीबें सोचता था। समस्या की शुरुआत। एक दिन शहर की नदी अचानक सूखने लगी। जानवर परेशान हो गए। पानी के बिना शहर चलना मुश्किल था। हिरण प्यासे थे, हाथी चिंतित था और छोटे जानवर डर गए। सभी जानवर राजा वीर के पास इकट्ठा हुए। हिरण बोला, महाराज, अगर पानी नहीं मिला तो हम कैसे जिएंगे? राजा वीर ने सबको शांत किया और कहा, डरो मत, हम सब मिलकर इस समस्या का हल निकालेंगे। बुद्धि की जीत। खरगोश चीकू आगे आया और बोला, महाराज, मुझे लगता है नदी का रास्ता कहीं बंद हो गया है। कछुआ बोला, मैं धीरे धीरे नदी के किनारे जाकर देख सकता हूँ। राजा ने सबको काम सौंप दिया। बंदर पेड़ों से रास्ता देखने लगे, हाथी गज्जू ने बड़े पत्थर हटाए और कछुआ नदी के अंदर गया। कुछ देर बाद पता चला कि नदी के रास्ते में बड़े बड़े पत्थर और लकड़ियाँ फंस गई थीं। एकता की ताकत। सभी जानवर मिलकर पत्थर हटाने लगे। हाथी ने ताकत लगाई, बंदरों ने लकड़ियां हटाईं और छोटे जानवर भी मदद करने लगे। थोड़ी ही देर में नदी फिर से बहने लगी। ठंडा और साफ पानी पूरे शहर में फैल गया। सभी जानवर खुशी से झूम उठे। खुशी का दिन। राजा वीर ने कहा, आज साबित हो गया कि ताकत से नहीं, एकता और समझदारी से हर समस्या हल होती है। उस दिन पूरे वननगर में उत्सव मनाया गया। तोते ने गीत गाए, बंदरों ने नाच किया और सभी जानवर मुस्कुरा रहे थे।